प्रकार से लुम्बिनी वन के विषय में बात कर रही है, ध्यान दीजिएगा। और घुमाई लौट्यू ना हो दिखाई लौट्यू ना। वो बहन अपने पति से कह रही है क्या, अरे घुमाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना कि हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। वो बहन निवेदन कर रही है लुम्बिनी वन के विषय में अपने पति से, कैसे, अरे घुमाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना कि हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। नाम चाहिए काशी जी का, नाम चाहिए मथुरा हो। हाँ नाम चाहिए काशी जी का, नाम चाहिए मथुरा। अरे घुमाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना कि हम श्रावस्ती नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। हम श्रावस्ती नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। नागपुर जहाँ दीक्षा भूमि है जीवन दीक्षा पाई हो। नागपुर जहाँ दीक्षा भूमि है जीवन दीक्षा पाई। वो दिखाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना अरे दिखाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना कि हम कहनागे पुर नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना कि हम कहनागे पुर नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना हाँ दिखाई लौट्यू ना। हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना घुमाई लौट्यू ना। हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना दिखाई लौट्यू ना। हम लुम्बिनी बन नगरिया पिया घुमाई लौट्यू ना बोलिए भगवान बुद्ध की, बाबा साहब की, सम्राट अशोक महान की। तो आइए अब आप लोग आगे चर्चा को सुनेंगे और कथा प्रसंग को देखेंगे भी। हमारे पूज्य गुरु आर्यल बौद्ध जी के मुखारबिंद से सभी लोग आगे की चर्चा को श्रवण करेंगे। सभी को नमो बुद्धाय।